बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, ये है जी होंडा एयरवेव 2007-8 मॉडल है। 1.5 ऑटोमेटिक है। इसकी फ्यूल गेज काम नहीं कर रही है और गाड़ी पिक नहीं ले रही है और मिस फायरिंग कर रही है चीख खासी। और सिलेंडर 2 और सिलेंडर 3 के जो स्पार्क लगे हैं वो बिल्कुल ब्लैक हो रहे हैं। तो देखिए वीडियो देने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको अच्छी वीडियो मिलती रहे। तो देखिए वीडियो, इस गाड़ी में जो फॉल्ट है उस पर काम करेंगे और आपसे शेयर करेंगे। ये गाड़ी की फ्यूल गेज काम नहीं कर रही है, गाड़ी की पिक नहीं है होंडा एयरवेज की। गाड़ी मिसिंग कर रही है, पिक ले नहीं रही है, जर्क भी कर रही है। और फ्यूल पंप लगा होता है इसका एयरवेव्स का जो है 1.5 की गाड़ी जापानी, हमेशा लेफ़्ट सीट के नीचे लगा होता है। ये तो पंप निकालते हैं और ये चेक करते हैं कि मोटर स्कैन किया, कोई कोड भी नहीं है। इसको बाहर निकालते हैं और देखते हैं कि फ्यूल गेज भी इसके अंदर लगी होती है कि फ्यूल गेज क्यों काम नहीं कर रही है और गाड़ी पिक क्यों नहीं ले रही है। पंप बेटा बाहर निकालो उसका। और जो स्पार्क प्लग से खोले हैं तो 1 नंबर तो ब्राउन है, हल्का सा ब्लैक है, मगर 2 नंबर जो है बिल्कुल ब्लैक हुआ है, देख रहे हैं आप। और 3 नंबर बिल्कुल ब्लैक है और जो 4 नंबर है ये बिल्कुल ब्राउन है, बिल्कुल ब्राउन है। ये मतलब 2 और 3 जो सिलेंडर हैं सही काम नहीं कर रहे हैं। एक ये मसला आ रहा है, स्पार्क प्लग जो है बिल्कुल नए लगे हुए हैं और ओरिजिनल लगे हुए हैं, सिटी वाले रेडियम लगे हुए हैं माशाल्लाह, ये ओके हैं। मगर मसला कहाँ पे है, या इंजेक्टर में मसला है, या कोयल के अंदर मसला है, या टैपर के अंदर मसला है। तो यही मसला दूर करेंगे और इसकी गेज भी चेक करेंगे और खोलते हैं, क्योंकि इसके टैपर चेक करने के लिए एयर इनटेक जो है उतारना पड़ता है, फिर टैपर कवर खुलता है, फिर टैपर चेक होते हैं। तो इग्निशन कोयल कर रहे हैं, इग्निशन कोयल कर रहे हैं। ये कौन सी है? 1 नंबर। ये 1 नंबर है। ये दोनों। ये सिलिकॉन लगी हुई है और जगह टूटी है वहाँ से। ये मुकाबला नहीं। और वो दिखाओ, ये 2 नंबर है। ये और 3 नंबर, वो 2। 4। अच्छा ये 2 और 3 है, ये 4। 1 2 3 4। ब्लॉक तो ये ठीक रही है पहले, मगर चेक कर लेंगे और इंजेक्टर भी इसके चेक कर लेते हैं, जो फॉल्ट उस पर काम करेंगे। इससे हमने एयर वाला पाइप उतारा है ना, तो इसके अंदर से आ रहा है पेट्रोल, क्योंकि एयर वाले पाइप से पेट्रोल नहीं आना चाहिए। ये आ रहा है पेट्रोल पाइप ये है। तो अंदर क्या हुआ हुआ देखते हैं खोल के इसको बाहर आके। एयर वाले पाइप में एयर आनी चाहिए और पेट्रोल वाले पाइप में आना चाहिए पेट्रोल। ये खोल बेटा, ये उतारो, आया दे रहे हैं कितना स्पीड से आया पेट्रोल, और यहाँ से भी आया पेट्रोल। तो ये यहाँ एयर होनी चाहिए, यहाँ पेट्रोल नहीं होना चाहिए। ये चेक कर लेते हैं, खोल बेटा पर निकालो उसको। स्पार्क प्लग जो है चार ओके हैं, ये ठीक है। स्पार्क प्लग का फॉल्ट नहीं है, ये ठीक है। अब जो फॉल्ट है वो चेक करते हैं, टैपट के अंदर तो नहीं है, या इसे कोयल को चेक कर लेंगे, एंड पे स्पार्क चेक कर लेंगे उनका, तो जो इंजेक्टर को चेक कर लेंगे। मगर प्लग जो है ये ओके है माशाल्लाह। और गेज जो इसकी है वो टूटी हुई है, साथ नहीं है, और टंकी में पड़ी हुई है। तो फ्रूट है इसका, वो निकाला भाई, ये पड़ा है फ्रूट इसका, जिसकी वजह से फ्यूल गेज काम नहीं कर रही है। और गाड़ी वाले कहते हैं रास्ते में गाड़ी ख़राब हो गई थी तो पंप चेंज करवाया है। चलें देखते हैं। ये देखें गेज सारी फंसी हुई है, ख़राब है, ये भी ठीक करते हैं और पंप भी चेक करते हैं। ले यार, कवर मैंने उतार लिया, इसका गंदा नहीं है, ये फिल्टर ये वाला साफ़ है। गाड़ी वाले कहते हैं पंप चेंज करवाया है, मगर चेंज तो लग नहीं रहा। और ये इसका जो है, इस मॉडल का फ्यूल फिल्टर जो है वो फ्यूल फिल्टर ये होता है, इसका फ्यूल फिल्टर है, देखें आप, ये फ्यूल फिल्टर है, ये इसका स्टेनर है। वो जो आ रहा है एयर के पाइप में जो आ रहा है पेट्रोल आ रहा है ना, वो इस नाल वाल की वजह से आ रहा है, ये सही नहीं है, ये चेंज करेंगे। और फ्यूल गेज के ये जो फूड है बाहर आ गया, तो फिटिंग करने के दौरान जो है ना, ये ऐसे हुआ है,
जब भी ऐसा हो जाए तो बड़ा आसान है, आपने यहाँ पे इसको फिक्स करना है, इसके रॉड को, ये नज़दीक है, नज़दीक, ये आपने फिक्स कर देना है। ये गेज तैयार हो गई है, ये गेज तैयार हो गई है। अब यही फ्यूल गेज काम करेगी, ये देखिए तैयार हो गई। ये गाड़ी की फ्यूल गेज काम नहीं कर रही थी, इसका इशू है, और जो एयर के अंदर आ रहा है पेट्रोल वो इसका इशू है, और जो गाड़ी का फ्यूल प्रेशर कम है वो मोटर का इशू है। तो बेहतर है कि हम इसको पूरा पंप ही चेंज कर लें, यही बेहतर है। ये इसकी GR लाइन है जी, ये GR का, ये सही नहीं है ना, गंदा काफ़ी बंद हुआ है, बंद हो गया। ये बंद है, देख रहे हो? जी ये भी, ये इसको खोलो, इसको खोलो है, ठीक है, इसको भी करते ये भी खोलो, ठीक और है। टायर कवर उतारो उसका, ठीक है। टायर चेक करें, उतारो, खोलो हैं। जी टायर कवर खोलते हैं, बाहर निकालते हैं, उसको चेक करते हैं टायर की क्या पोजीशन है। अभी ठंडा होगा, आप सब चेक करेंगे। GR लाइन बंद पड़ी हुई है, GR बंद पड़ा हुआ है, गाड़ी की बुरी हालत है, और तो गाड़ी साफ़ है, होगा साफ। ये माशाल्लाह जी न्यूट्रल इसके ओके हैं। ये न्यूट्रल का फाल्ट भी नहीं है, स्पार्कलर का फाल्ट भी नहीं है, इंजन का फाल्ट भी नहीं है, टैपर्ड से टाइट है, टैपर्ड टाइट है, जो टाइपर्ड है ना ये बहुत टाइट है। ये चेक करेंगे, अभी गाड़ी गर्म है, ठंडे पे चेक करेंगे, सारे काम इसके हो रहे हैं गाड़ी के जी। और ये पंप मैंने मंगवा लिया मुकम्मल, ये हम चेंज करेंगे फ्यूल पंप, तो प्रेशर भी कम है इसका, और इसका जो है एयर की तरफ से पेट्रोल भी आ रहा है, क्योंकि नया पेट्रोल बाहर भी काम नहीं कर रहा, तो इसलिए हम मुकम्मल चेंज करेंगे। और इसको भी टेस्ट करेंगे, इस पंप को हम टेस्ट करेंगे मुकम्मल, फिर लगाएंगे। और अभी फ्यूल प्रेशर लाइन में लगी हुई है गेज, और माशाल्लाह पंप ओके है, फ्यूल पंप जो है ओके माशाल्लाह। इस टाइम पे होल्ड है 30 PSI पे 40 PSI पे गया तो ओके है। और एयर के पैप में हवा पेट्रोल नहीं आ रहा, जो वो पंप था उसके एयर की पैप में आ रहा था पेट्रोल, तो वो ख़राब था और प्रेशर भी उसका नहीं था, ये चेंज किया ओके माशाल्लाह। और फ्यूल गेज भी काम कर रही है, देखें आप, फ्यूल गेज जब काम करना शुरू हो, किसकी हम करते हैं फिटिंग, फ्यूल पंप माशाल्लाह होगा, फिटिंग करते हैं। अभी ये बेहतर हो गए हैं, बस हल्का सा वापस करें। ये बहुत, ये जो दो जी। टैपर थे बिल्कुल टाइट हुए हुए थे बस अच्छे खासे। जो फॉल्ट था वो 2 नंबर टैपर और 3 नंबर टैपर का था, जो बहुत ज़्यादा टाइट हुए हुए थे, अभी ये ओके है। और इंजन ऑयल जो है, ये दिखा रहा, इंजन ऑयल जो है वो सही नहीं है, उसकी क्वालिटी बहुत लो है, ये बिल्कुल ख़त्म हुआ हुआ है, ये हम चेंज करेंगे। और फ्यूल पंप में चेंज कर दिया, और अब बकाया सारी फिटिंग करते हैं माशाल्लाह। अब क्या है, सीट फिट हो रही है इसकी जी, क्योंकि पंप लग गया माशाल्लाह। करते हैं उसको स्टार्ट, स्विच ऑन किया है, पहले लगा ऑन हो गया, फिर ऑफ किया, फिर ऑन किया, और जोर से लगा हुआ है। माशाल्लाह गाड़ी बिल्कुल A1 हो गई है, बिल्कुल स्मूथ है, कोई आप गाड़ी के अंदर मिसिंग नहीं है, झटका नहीं है, बिल्कुल A1 हो गई माशाल्लाह। आप बिल्कुल गाड़ी सुन ओके हो गई है। हमने ऑयल चेंज की है, इसके अंदर चेंज कर दिया, ये है कैसे इसमें डाल रहे हैं। माशाल्लाह जी, इसकी आन कूलिंग बेहतरीन, माशाल्लाह बेहतरीन।
A1 हो गया, AC भी मुकम्मल हो गया इसका, सारे काम इसके हो गए मुकम्मल। गाड़ी बिल्कुल स्टेबल है। फॉल्ट था इसके फ्यूल पंप का, वो हमने चेंज किया, गाड़ी कहते हैं पंप चेंज करवाया मगर चेंज नहीं हुआ था, और गेज भी टूटी हुई थी, और एक जगह से फ्यूल जो है वो आ रहा था, और उसका मसला था उसका, और फ्यूल पंप का प्रेशर भी नहीं था, तो मुकम्मल वो चेंज किया। टैपर्ड इसके टायर थे 2 नंबर और 3 नंबर वाले, क्योंकि इंजन ऑयल भी इसमें गलत डला हुआ था, मतलब वो थोड़ा सा बहुत गंदा था, वो चेंज किया माशाल्लाह। गैस AC की अंदर नहीं थी, लीक चेक करके गैस चार्ज कर दी माशाल्लाह। गाड़ी बिल्कुल स्टेबल है। AC में करता हूँ ऑफ, देखिए इसका RPM माशाल्लाह बिल्कुल स्टेबल है गाड़ी। अब गाड़ी में डलवाया पेट्रोल, और गेज काम कर रही है बेहतरीन। ओके फिर गेज। तो जब आप गाड़ी का फॉल्ट पे काम करेंगे ना तो मसला हल हो जाएगा। इस गाड़ी का फ्यूल पंप चेंज किया है, इंजन ऑयल चेंज किया है, और टैपर्ड एडजस्टमेंट की है हम लोगों ने इसकी। और जो इंजन ऑयल था वो लो क्वालिटी ऑयल था, हमेशा ओरिजिनल इंजन ऑयल चेंज करें। तो माशाल्लाह काम मुकम्मल हो गया। वीडियो चली गई है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, नमाज पार्ट ऑफ कैम करें, दोस्ती पढ़ें, दुआ रखें। अल्लाह हाफ़िज़।